आज हम प्रकृति की मंगलमय ध्वनि सुनने का प्रयास करेंगे। अनाहत चक्र से जुड़ेंगे। बिना टकराहट के ध्वनि उत्पन्न करने वाली यह अनूठी यात्रा। आपने कभी सांप को गौर से देखा है? सांप क्रोधाग्नि का प्रतिनिधि है, जहर को बाहर फेंकता है। तो भारतीय ऋषियों ने उससे सीखा क्रोध को बोध में रूपांतरित करना, विजातीय द्रव्यों को बाहर फेंकना। तो प्रकृति की मंगलमय ध्वनि को आप सुन सकेंगे, क्योंकि सांप के पास कान नहीं होते, वो सिर्फ वेव से न तरंगों को पकड़ता है। ठीक है, तो चलिए यात्रा शुरू करते हैं। हर जीव की अपनी अपनी यात्रा है। इस तरह से फोर्सफुली हम एक्सेल करेंगे मुख से, और फिर आंख बंद करके शांत रस कुछ देर भीतर की चेतना से जुड़ेंगे। जैसे शरीर कांपने लगे आप रुक जाइएगा, उससे आगे नहीं बढ़ना है। अभ्यास धीरे धीरे ही बढ़ाना है। ठीक है, एक से शुरू करके अगर आपका शरीर सब कुछ सपोर्ट कर रहा है, सब कुछ ठीक है, तो आप 2 बार करें। फिर रुक जाना है। बिल्कुल कैमरे की आंख बंद कर शरीर के भीतर उतरना है, उसको देखना है वो क्या घटनाएं कर रहा है। पैर से लेकर सिर तक हर घटना का साक्षी बनना है। शरीर में वाइब्रेशन क्रिएट होगा थोड़ी सी ही देर में, आप करते रहिए। अब 3 बार करेंगे। हर एक्शन के बाद आप रिएक्शन को देखिएगा, क्या क्या बदलाव होता जाता है। अब 4 बार। अब 5 बार। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे, आपके शरीर के भीतर अद्भुत समन्वय है। पैर से लेकर सिर तक सारी नाड़ियां साफ होंगी, तब जो मंगलमय ध्वनि है आपका रोम रोम वो प्रकट करने लगेगा। इसे भारतीय ऋषियों ने अनाहत चक्र कहा। बिना टकराहट के ध्वनि उत्पन्न करने वाली ऊर्जा। इसी ऊर्जा को जब आप ठीक से समझने लग जाएंगे, तब आपको समझ में आ जाएगा कि आंख देखने का काम करती है, कान सुनने का काम करते हैं। सैकड़ों ध्वनियों को अलग अलग सुना सकते हैं ये कान। आप कल्पना करिए, ये आकाशवाणी दिल्ली है, ये आकाशवाणी मुंबई है, ये आकाशवाणी कलकत्ता है, ये आकाशवाणी बेंगलोर है, ये आकाशवाणी इंदौर है। अगर इन सबके ट्रांसमिशन मिल जाए तब क्या होगा? आप कोई भी शब्द नहीं सुन सकते। हमारी स्थिति बिल्कुल ऐसी ही है कि हमने सारे ट्रांसमीटर को मिला दिया है, इसलिए प्रॉब्लम है। तो शरीर को प्राण से मिलाना है, प्राण को विचार से मिलाना है।
योग फलित हो जाएगा। भारतीय ऋषियों का योग प्रतिस्पर्धा का विषय नहीं है, आत्मावलोकन का विषय है। ये जो पंच महाभूत हैं, जल, पृथ्वी, आकाश, वायु, अग्नि, ये 3 गुणों से सुसज्जित हैं। सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। सतोगुण पवित्रता का द्योतक है, रजोगुण विस्तार का द्योतक है, तमोगुण वात्सल्य का द्योतक है। इन सबको अपने भीतर उतार के फिर प्रकट करता, जो धरती मां करती है, वात्सल्य की देवी है। इसलिए भारतीय ऋषियों से मां कहा, ठीक है। रजोगुण वायु है, दिखाई नहीं देती, लीडर है इन सब की, लेकिन सबको साथ लेके चलती है। सतोगुण सूर्य भगवान है, अकेला सूर्य युगों युगों से सारे ब्रह्मांड की मशाल थामे खड़ा है। तो एक पूर्ण मानव को ये धरती पे लाने का अभियान है। अगर आप 108 बार इस क्रिया को कर सकते हैं तो आज ही मंगलमय ध्वनि प्रकृति की आप सुन सकते हैं। लेकिन मेरा फिर से कहना है, अभ्यास धीरे धीरे ही बढ़ाना चाहिए। अपने साथ एक नोटबुक रखें और हर बार एक्सेल करने के बाद जब एक अंक बढ़ा रहे हैं तो अपना अनुभव उसको लिखें। और जब आपको पक्का अनुभव हो जाए कि वाकई ये चीजें इस तरह से बदलाव कर रही हैं, तब इस वीडियो पर आकर अपना अनुभव साझा कीजिएगा। बहुत लंबे अनुभव से बोल रहा हूं, हवाई बातें करना मेरा स्वभाव नहीं है। बच्चों में, बंदियों में काम करता हूं। मेरा सपना है भारत की धरती पे एक पूर्ण मानव को आकार देना, जो शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से पूरी तरह से स्वस्थ हो। इस धरती पे रामराज जाए, जहां इंसान ही नहीं, पशु पक्षी भी हमारे सहयोगी बनकर प्रकृति की बगिया को गुलजार करें। यही मानव जीवन का अंतिम लक्ष्य है, ठीक है। अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल योग दर्शन केंद्र सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। एक पूर्ण मानव को धरती पर लाने का अभियान है। आपके मंगल की कामना करता हूं।